अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मतलूब वास और आप देख रहे हैं परदेश टीवी। आज के व्लॉग में मैं आपको बताऊंगा पानी वाले टैंकर के बारे में। एक दोस्त ने मैसेज किया था कि मैं वीज़ा ले रहा हूं या वीज़ा लग गया तो मैं पानी वाले टैंकर का वीज़ा लेकर आ रहा हूं। तो इसके बारे में तफसील से बताएं, इसकी कितनी कमाई है, ड्राइवर कितना कमा सकता है और अगर अपना गाड़ी हो तो अपना बंदा खुद कितना कमा सकता है, इससे कितना फ़ायदा हो सकता है। तो आज इसके बारे में आपको तफसील से बताऊंगा। तो मैं कॉल करूंगा अपने एक दोस्त को जिससे मैं अक्सर गाड़ी में पानी डलवाता हूं। हमारे ट्राले के नीचे एक ड्रम लगा होता है, उसको हम ज़रूरत के मुताबिक इस्तेमाल करते रहते हैं, यानी उसमें पानी डालते हैं, वुज़ू करते हैं, नमाज पढ़ते हैं या किचन वगैरह का जब कुछ खाना पकाना हो तो इस्तेमाल करते हैं। तो उसको मैं अभी कॉल करता हूँ, कॉल करके बुलाता हूँ। एक तो पानी भरवाएंगे और दूसरा उससे ये सारी बातें उससे तफसील से पूछेंगे। तो बने रहिए हमारे साथ। जिन दोस्तों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, शेयर कर दें और बेल के आइकन को ऑल पे कर दें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुंच सके। तो चलो कॉल करके उसको बुलाते हैं। जी दोस्तों, ये पानी वाला भाई आ गया है और मैंने इससे गाड़ी में पानी डलवाना है। अगर आपने ये पानी वाला काम करना है तो आपको ऐसा गाड़ी ख़रीदना पड़ेगा और टैंकर के साथ होना चाहिए। अगर टैंकर के साथ नहीं मिल रहा तो आप अलग से गाड़ी ख़रीद लें, फिर उसके ऊपर टैंकर फिट करवा लें और साथ में जनरेटर और ऐसा प्लास्टिक वाला पाइप लगा कर आप ये काम शुरू कर सकते हैं। आप ये गाड़ी देखें और ये टैंकर देखें, ये स्टील का टैंकर है और गाड़ी जो है ये गाड़ी सीजो है। मॉडल आपके पास कम से कम 10 मॉडल से लेकर तकरीबन 12 मॉडल तक गाड़ी होना चाहिए। इनकी मालियत 60,000 रियाल से लेकर 70-75 हज़ार रियाल तक हो सकती है, क्योंकि ये सीजो गाड़ी थोड़ा ब्रांड है, अच्छी गाड़ी है, इसलिए ये गाड़ी थोड़ी महंगी है। तो आपको ऐसी गाड़ी ख़रीद कर ये पानी वाला काम कर सकते हैं। और टैंकर जो है, जो स्टील वाला है, वो 10,000 रियाल से लेकर 15,000 रियाल तक ये टैंकर मिल जाता है। फाइबर का भी टैंकर होता है, वो थोड़ा सस्ता मिल जाता है। ये सेकंड हैंड भी मिल सकते हैं टैंकर स्टील का और फाइबर का, वो थोड़े और सस्ते मिल जाएंगे। तो आपके पास ऐसी गाड़ी और टैंकर होना चाहिए, तब आप ये पानी वाला काम कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये आपने देखा, मैंने इसको बुलवाया था और इससे पानी गाड़ी में डलवा लिया है। और इसको मैंने कहा कि आप हमारे साथ खड़े होकर वीडियो बनाएं, तो उसने कहा कि यार हमारा कफ़ील का मसला है तो हम ऐसे वीडियो नहीं बना सकते, अगर कफ़ील देखेगा तो हमारे लिए मुश्किल हो जाएगा। तो उसने कहा कि मैं अपना काम कर रहा हूँ, आप थोड़ी सी वीडियो बना लें और बना के आप जो इस्तेमाल कर रहे हैं इस्तेमाल कर लेना। लेकिन आपने जो तफसील पूछनी है वैसे हमसे पूछ लें और मैं आपको बता देता हूँ। तो मैंने उससे पूछा, उससे सबसे पहले सवाल मैंने किया कि आपकी तनख्वाह कितनी है। उसने कहा मेरी तनख्वाह 2000 तनख्वाह है और रूम जो है वो कफ़ील ने दिया हुआ है और खाना मेरा खुद का है। 2000 रियाल में से मैं अपना खाना पकाता हूँ और खाता हूँ। अच्छा, उसने बोला कि तकरीबन 500 रियाल हमारा खर्चा हो जाता है, 1500 रियाल मैं घर भेज देता हूँ। मैंने कहा आप ये पानी कहाँ से भरवाते हैं। उसने लोकेशन मुझे बताई। उसने कहा ये लोकेशन है, यहाँ से हम पानी भरवा के आते हैं। जहाँ से पानी भरवाते हैं उसको हम देते हैं 80 रियाल। और मैंने पूछा 80 रियाल उधर देकर आते हो फिर आपको क्या फ़ायदा होता है। उसने कहा कि हमारा ये एक टैंकर जो है 300 रियाल से लेकर 350 रियाल तक सेल हो जाता है, ये पानी वाला टैंकर है। तो दिन में 1 2 3 ये काम के हिसाब से होता है। कभी कभी 3-4 टैंकर भी हमारे सेल हो जाते हैं। तो मतलब ये कि अच्छा खासा इसमें फ़ायदा है। मैंने कहा टैंकर अगर अपना हो तो फिर कितना पैसा कमा सकते हैं। उसने कहा बहुत ज़्यादा पैसा कमा सकते हैं। देखिए कि कफ़ील हमें 2000 रियाल महीने का सैलरी दे रहा है और इसके बाद उसको भी कुछ ना कुछ फ़ायदा हो रहा है। आखिर उसने इतना पैसा लगाया हुआ है तभी तो वो हमसे ये काम करवा रहा है। तो इसमें से काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। 1-2 टैंकर ज़रूर हम सेल कर सकते हैं आराम से। तो अगर कोई ऐसा शिरका मिल जाता है या कंपनी मिल जाती है जिसमें डेली पानी की ज़रूरत होती है तो फिर वो कभी कभी ऐसा होता है कि 1-2 टैंकर हम उस कंपनी में उतार सकते हैं। यानी बड़ा गाड़ी का अगर समझे तो बड़ा गाड़ी हमारा एक दोस्त चलाता था, तो वो एक नाइट में तकरीबन 3-4 टैंकर खाली करता था। वो बड़ा गाड़ी था। तो ये छोटा है, ये तो इसका पानी और ज़्यादा सेल हो सकता है। तो ये थी ऐसे व्लॉग की तफसील। ये पानी वाले टैंकर अगर आप लेना चाहते हैं या इसका काम करना चाहते हैं तो ये आप देख सकते हैं, अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इसमें कितना फ़ायदा हो सकता है। तो मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ। गुड बाय, अल्लाह हाफिज़। जाते जाते जिन दोस्तों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, शेयर कर दें और बेल के आइकन को ऑल पे कर दें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। गुड बाय, अल्लाह हाफिज़।